नमस्कार दोस्तों, मेन लोकेश कारजी से। तो आज ये कार हमारे पास आई है। इस कार का अल्टरनेटर सही से काम नहीं कर रहा था और काफी नॉइज भी आ रही थी, तो हम इसे ठीक करने वाले हैं। तो देख सकते हैं इसे, ये अल्टरनेटर हमने निकल लिया है और इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसकी पुली खराब हो गई है, साथ ही इसका बेल्ट भी। तो हम इन दोनों को ही चेंज करने वाले हैं, तो हमने ये दोनों चीज नई मंगवा ली है। तो चलिए अब इसे रिप्लेस करते हैं, अब इसे फिट करते हैं। और ये देख सकते हैं हमने अल्टरनेटर फिट कर दिया है और अब ये वी बेल्ट लगाने वाले हैं। और अब आप देख सकते हैं इसके फिट होने के बाद हमारा प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो गया है। तो कैसे लगी वीडियो हमें जरूर बताएं, और अगर आपको भी कोई काम करवाना है तो फटाफट से हमसे कांटेक्ट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।